Good morning, students. Class first. Subject math. फर्स्ट चैप्टर है आपका स्पेशल रिलेशनशिप। स्पेशल का अर्थ होता है स्थानिक, रिलेशनशिप का अर्थ होता है रिश्ते। स्पेशल रिलेशनशिप स्थानिक रिश्ते। हेडिंग है टॉप एंड बॉटम। टॉप मीन्स ऊपर, एंड मीन्स और, बॉटम मीन्स नीचे। ऊपर और नीचे। देयर इज स्नो ऑन द टॉप ऑफ द हिल। देयर मीन्स वहाँ, इज मीन्स है, स्नो मीन्स बर्फ, ऑन मीन्स पर, टॉप मीन्स ऊपर, ऑफ का, हिल मीन्स पहाड़ी। देयर इज स्नो ऑन द टॉप ऑफ द हिल। पहाड़ी की चोटी पर बर्फ है। There are trees at the bottom of the hill. There means वहाँ, tree means पेड़, at means पर, bottom means नीचे, of means का, hill means पहाड़ी। There are trees at the bottom of the hill. पहाड़ी के नीचे पेड़ है। पहाड़ी के नीचे पेड़ है। Look at the picture. पिक्चर में स्पष्ट दिखाई दे रहा है। The boy is at the top of stairs. Boy means लड़का, is means है, at means पर, top means ऊपर, of means का, stairs means होता है सीढ़ियों। The boy is at the top of stairs. लड़का सीढ़ियों के शीर्ष पर है। लड़का सीढ़ियों के शीर्ष पर है। द फुटबॉल इज एट द बॉटम ऑफ स्टेयर्स। फुटबॉल मीन्स फुटबॉल, इज मीन्स है, एट मीन्स पर, बॉटम मीन्स नीचे, ऑफ मीन्स का, स्टेयर्स मीन्स सीढ़ियों। द फुटबॉल इज एट द बॉटम ऑफ स्टेयर्स। फुटबॉल सीढ़ियों के नीचे है। लुक एट द पिक्चर। पिक्चर में स्पष्ट दिखाई दे रहा है। लड़का जो है सीढ़ियों के ऊपर खड़ा है। फुटबॉल जो है सीढ़ियों के एकदम नीचे है।